ਤੁਹ ਲਖਾਂ ਦੇ ਸੰਗਤ ਬੈਠੀ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਹਾਰੇਦ ਵਾਲੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਛੋਟੀਆਂ ਨੇ ਮੰਗਾ ਕੀ ਕਰਨ ਕੇ ਸਾਥ ਕੀ ਧਰਮ ਦੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ਣ ਕੀ ਕਰਨ ਕੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੈ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜੋ ਹੈ ਧਰਮ ਦਾ ਕਾਮ ਹੈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕਰਵਾਣਾ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਯਾ ਜੁਗ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਆਇਆ मैं क्यों आया हूँ इस युग में बंद कर मुझे सब धर्मों की एकता करवानी है मुसलमानों के से एकता के लिए क्या ही थे दो ही धर्म थे एकता हुई लेकिन उन्हें न हिंदुओं को न मुसलमानों को पसंद नहीं आई दोनों दुश्मन हुए नौवे पातशाह जिन जंजू के बारे लिए बलिदान देते हैं उस वही जंजू तलकथारी दसम पातशाह के दुश्मन बनते हैं कितने साल बाद देख लो चार बीस तीस तीस साल में नहीं जब से करते हैं। कि हमारा तो धर्म बचाया था उसकी दुश्मनी करते हैं क्यों वो पत्थर पूजा के खिलाफ है असली धर्म का प्रचार करते हैं वो नहीं बर्दाश्त नहीं ये बर्दाश्त किसे है ये धर्म सब बातें हैं मुझे पता है एच को का जिस तरह से मैंने वहां लेख लिखे हैं मेरे वो बंद किए जब उन्हें पता लग गया लेख सब पता है उन्हें मान रखा है उन्होंने 2018 में और में दो दफा के गलत प्रचार हमसे हो गया लेकिन ठीक करने को फिर तैयार एच जी पी गाल करें हाँ ऑनलाइन आँ, पढ़ा है देख लो और ये पब्लिक जो है अगर गुरु वाली होती तो ये जुमे क्यों नहीं हुई कि जब तुम बोलते हो गलत है गलत क्यों हुआ तो ये भोग रहे हैं गुरु छोड़ रखा है नहीं सकते नहीं। अब ख्वार हो गए ना अगर गुरु की तरफ आ जाएंगे ना पब्लिक धर्म की तरफ आ जाएगी तो मौसला तो दो मिनट में हल हो जाएगा एकता में है सब शक्ति इनको थोड़े थोड़े लाड़ दे के फाड़ लेते हैं ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹਮੇ ਹੈ ਆਪਣੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਕੋ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਹੋਗਾ ਜਦੋਂ ਵੋਟ ਕਰਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਦਫਾ ਵੋਟ ਤੁਸੀਂ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਸੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਦੇਖ ਲੋ ਪਰ ਬਸ 5 ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਉਸ ਸਾਬ ਸੇ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦਲਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਰਹਾ ਹੈ ਤੇ ਜੋੜ ਰਹਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਧਾਰ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦਲਨ ਨਹੀਂ ਜੋੜ ਰਹਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੋੜ ਰਹਾ ਹੈ जुलम का हद हो गई वो तो उनकी बुद्धि खराब कर गर विनाश काल विपरीत हो गई इतना कॉन्फिडेंस हो गया इन लोगों को कह गया तो बेईमान है जो मन रहे है ये तो वोट दे ही देते हैं ओवर कॉन्फिडेंस है उनको इन्होंने सब देख लिए देखो तजरबा आदमी को अकल देता है तजर्बे तो से अकल आती है नुकसान से अकल जो आती है वो तो काम की होती है नुकसान हुआ है किसानी का अकल आई है सबको ही अकल आई है ज्ञान हो गया सियासदानों को संत इन्होंने देख लिए कोई आया संत इनके रेस्क्यू कोई नहीं आया सब देख लिए ना बस संत भी देख लिए धर्मा आदमी भी देख लिए अच्छा दान भी देख लिए, अब तो बारी है ईमानदारों धर्म असली धर्म का अब नंबर आया है। नहीं नहीं। जब नकली धर्म लोग टेस्ट देख लेते हैं हर प्रकार का नकली धर्म का टेस्ट कर लेते हैं तो असली धर्म बोलता है उतनी देर वो बोलता ही नहीं उसे पता है कब बोलना है कब नहीं बोलना दरअसल वो नहीं बोलता वो बुलाया बोलता है नानक तो वो बुलाता ही नहीं उसे ज्ञान देता ही नहीं उतनी देर ये चाबी तो कित कहीं और है कौन बोल देगा ये बातें मैं कहा से लेके देखे जो तो कोई जानता ही नहीं जहां से आती है वही चाबी है उसे वक्त का पता है उसे टाइम का पता सब पता है उसे उसे सब फिट करके रखे हैं जैसे आप लोग फौजी हो तुम्हारे बड़े अफसर हो तुम्हें पता है फला जगह में क्या चाहिए फला पहले फिट करके रहते हो दुश्मन का भी पता है आपको तो जो ये नकली धर्म है असली धर्म का दुश्मन है वो असली धर्म का माना कौन है वो आप है जहाँ आप है खुद ही और खुदा का भैर है दुश्मनी है खुद करते हैं लोग हंकारी हैं जब हम कार की हद हो जाती है फिर वो अपनी चाबी फेर देता है उसे क्या है? किसी के अंदर फेर दे तुम्हारे भी अंदर फैल रही है तुम्हें ना पता हो सबके फैल रही है परेशान जब ही है हम परेशान हैं क्यों हैं? हम दुखी हैं क्यों हैं? क्यों हम शांत हैं हमें नहीं पता शांत है हमारे अंदर शांति है गुरबाणी का कह संतन दुख पाए तो दुखी जब संतन सोचते हैं संत लोग सोचते हैं भले आदमी सोचते हैं भगवान को अब कुछ करना चाहिए अब तो बहुत जनता दुखी है। तो फिर वो कर देता है जब लगा देता तो फिर बड़ी संभावना है इसे काटने पूरी क्लियर है कुछ संभावना क्या है ये दीवार पे लिखा हुआ है ਦੇਖੋ ਰੋਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਦੇਖੋ ਜੋ ਧਰਮ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਥੀ ਜਿੰਨ ਕੀ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੀ ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਕੀ ਉਹ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਣੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅੱਛੇ ਆਦਮੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਨਮ ਅਬ ਲਿਆ ਹੈ ਰਿਜ਼ਰਵ ਫੌਜ ਨੂੰ ਤੇ ਆਪਕੀ ਬੱਤੀ ਛੋੜੀ ਹੋਈ ਥੋੜਾ ਵਾਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੂਰਤ ਪੜਨੇ ਫੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਹਾਂ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਅਬ ਜੂਰਤ ਪੜੀ ਹੈ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਲੈ ਆਇਆ ਉਹ ਵੈਰੀ ਰਾਈਟ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਥਾ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਦੇਖਾ ਥਾ ਗੁਰਦਾਨ ਕਾਇਆ ਤਵੀਰ ਆਇਆ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਧਰੂ ਆਇਆ ਪ੍ਰਲਾਦ ਆਇਆ ਇਤਿਹਾਸ ਬਣਾਇਆ ਕੁਝ ਅਬ ਆਉਸ ਨੇ ਆਪਣੇ ਫੁੱਲ पूरी फोर्स झोंक दी आप लोगों को पता हो या ना हो लेकिन आपका जन्म क्यों हुआ है कैसे हुआ है, शायद आपको पता हो जाएगा थोड़ी देर में क्यों हुआ है। पता ही है कि हमारी ये ड्यूटी है हम निकलनी जिन्होंने खोपरी उतरवा दी अपनी उनकी ड्यूटी थी जब पता लग जाए मेरी ड्यूटी है ये तो फिर आदमी के लिए सब दुनिया मामूली बात हो जाती है कुछ भी नहीं रहता तो एक सपना है समझा वो जो चीज उसे मिलती है जिसका नाम अब साहब जाते हैं अब जो उनका नाम है और जब तक रहेगा बड़े से बड़े राजाओं के कह कौन हमेशा रहे तो? ये बदम ही लेके जाएंगे ਕਦਾ ਨਾ ਨਾ ਵਿਚਾਰ ਰੋਚੰਦ ਇਹ ਹੀ ਜਾਤਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਹਰ ਕੋ ਜਾਤਾ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਤੇ ਨਾਉਂ ਜੀ ਅਸ਼ੋ ਹੈ ਇਹ ਅਸ਼ਕਾ ਨਾਮ ਹੀ ਲੰਬੀ ਉਮਰ ਹੈ 80 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਗਰ ਮੰਤਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ 5 ਤੋਂ 10% ਕਹਿ ਰਹੇ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਹੈ ਇਹ ਔਰ ਬਾਕੀ 90% ਜੋ ਗਰੀਬ ਸਧਾਰਨ ਆਦਮੀ ਹੈ ਉਹਨਕੋ ਇਹਦੇ ਕੋ ਉਮੀਦ ਹੈ ਇਸਕੇ ਉੱਪਰ ਕਿ ਤੇ ਕੋਈ ਹੋਵੇਗਾ ਦਾ ਕੋਈ ਨਤੀਜਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਆ 5% ਕਹ ਹੈ 10% ਕਹ ਹੈ ਅਭੀ ਤੋ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥਾ ਉਹਨੇ ਪਤਾ ਹੈ ਮਾਰੀ ਸ਼ਕਤੀ ਕਿਆ ਹੈ ਛੋਟੇ ਆਦਮੀ ਕੋ ਅਜ ਤੱਕ ਉਹਨੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥਾ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਪਰਸੈਂਟ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਿ ਸ਼ਕਤੀ ਆਪਣੀ ਕਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇਹ 5% ਹੈ सबका हौसला इतना हो जाता है कि हम तो नवेश दबा लेंगे क्या लड़ने की जरूरत नहीं वह तो पर्ची का बोर्ड का है पर्ची है और क्या करना है जरूरत नहीं है हमें अवेयरनेस फैलाने की जरूरत है तो दो साल को इलेक्शन आया तीन साल को पर्ची से बदल देंगे सब कुछ सच कुछ भी नुकसान करने की जरूरत नहीं ये देश हमारा है ये प्रॉपर्टी हमारी है उनकी नहीं जो 5 परसेंट वाले हैं बिल्कुल अपना नुकसान नहीं करना बिल्कुल कैश में नहीं आना भारत हमने बनाया हमारे टैक्स से सब कुछ हुआ है उन्होंने क्या किया अब होश की जरूरत है जोश की जरूरत नहीं है अकल की जरूरत है अकल से काम लेने की जरूरत है वक्त आ गया अकल से काम लो। अब जब अकल पे अकल के ऊपर बेअकली राज करती है कौन अकल राज करती है तो शांति पद होती है अकलमंद तो देखते रहते बुद्धिमान तो देखते रहते हैं और सबर होता है उनमें उनमें अब भी सबर है उनका सबर अब भी नहीं टूटेगा वो कुछ नहीं चाहते सिर्फ ये चाहते हैं कि ये जो खुदा के बंदे हैं भगवान का जीव है सब हमारे हमारे ही हैं हम इनके हैं ये हमारे हैं इनको जो दुख है उनसे देखा नहीं जाता और कुछ भी उन्हें तो ये, ये दुख यही दुख भगवान का वो भगवान वो तो फरिश्ते हैं आदमी नहीं है वो ही सुपर ह्यूमन है मैं सुपरी। मैं रहा हूं। जिनको ये देख के दुख होता है ना भगवान को भी दुख होता है उनको भी दुख होता है तो वो तो हैं और, और फरिश्ते कौन होते हैं जो दुख देने वाले हैं राक्षस वो राक्षस है।, है अब लड़ाई अकल की चलेगी अकल जो है धार्मिक आदमियों पे समझदार आदमियों पे ईमानदार आदमियों के पास असली अकल होती है दूसरे तो बुद्धिहीन है जो आदमी बेईमानी करेगा बुद्धिहीन होता है भले अपने आप को कितना चालाक मानता हो उल्टे काम करेगा मैंने रामपुर में भी कहा था कि जो अपनी बुद्धि है हमारी जिसपे हमें भगवान है वो ही हमारी दुश्मन है विचार के देखो बुद्धि हमारी हमें नहीं मानने देती धर्म ग्रंथों को वो हमारा विनाश कराती है हमें इस बात का पता है इसलिए हमने अपनी बुद्धि त्याग के गुरु की मत ले ली मंत्र है हमारा इस मंत्र को लेके चलना है इस मंत्र का प्रचार कर दो मान लेने सब गुरु तुम्हारे साथ है भगवान तुम्हारे साथ है तुम सबर रखोग तयश बनाओ तयश में अगर आएंगे तो उनको फायदा होगा एक साखी में सुनाता हूँ विष्णु भगवान की साखी है इन्होंने सुनाई है इन्होंने लिखी है कि एक आदमी है जावर है कोई एक गरीब है बैठा उसे उन्हें गाड़ी दी बहुत गरीब है चुप हो गया। जैसे हमारे यहाँ पहले थे चार वर्ण थे उन्हें गाड़ी देते ही थे दो दिन चार दिन छह दिन दस दिन अब पार्वती बैठी है शिव जी के पास के आप देख रहे हो तुम्हारे सामने ये जुल्म हो रहा है तुम्हें कुछ ही नहीं आता था। वो कहते थैर जा अभी इसके अंदर भी कुल कुलगुनाहट हो रही है ਉਪਰੋਂ ਤੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਉਸੇ ਵੀ ਅੰਦਰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਅੰਦਰ ਹੀ ਅੰਦਰ ਕੋ ਗੁੱਸਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਪਰ ਗੁੱਸੇ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਗੁੱਸੇ ਕੋ ਜਦੋਂ 99 ਉਸਨੇ ਗਾੜੀ ਦੇ ਦੀ ਤੋ ਉਹ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸਨੇ ਵੀ ਇੱਕ ਦੇ ਦੀ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਉੱਠਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਨੇ ਉੱਠਾ ਤੋ ਸੂਰ ਉਠਾਇਆ ਕਿ ਅਗਰ 100 ਗਾੜੀ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਅਰੇ ਉਹ ਚੁੱਪ ਰਹਾ ਕੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮਾਰੂ ਆ ਉਸਨੇ ਜਦ ਗਾੜੀ ਬਰਾਬਰ ਤੇ ਦੀ ਉਹ ਬੈਠੇਗਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਾਹ ਵਾਤ ਕਰ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਗਿਆ ये हमने इससे शिक्षा लेनी है अगर बुराई हम भी करें अगर तैश हमें भी आ गया तो हम अरुण में अंतर समाप्त हो जाता है जालिमपो को जुल्म का बेनिफिट मिलता है अगर आप उसे सजा देते दे, उसका जुलम कम हो जाता है ਸਮਝਾਣੇ ਦੇ ਲਈ ਉਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੋ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲੂਗਾ ਹਮਸਫਰ ਰੱਖਣਗੇ ਜਲਦੀ ਘਣਾ ਵਰ ਜਾਏ ਇਹ ਵੀ ਇਹ ਮੰਤਰ ਹੈ ਕੁਝ ਮੰਤਰ ਹੈ ਹਮੇ ਬਤਾਣੇ ਹੋਗੇ ਸਮਝਾਣੇ ਹੋਗੇ ਪਰ ਜਲਦੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਾ